भाई क्या तुमने सोते वक्त हमें इतने जोर जोर से खराटे क्यों आते हैं? मतलब कुछ लोगों को तो इतनी जोर से आती है कि पता ही नहीं चलता है खराटे ले रहे हैं या कुछ और। तो देखो, जब भी हम बहुत गहरी नींद में सो रहे होते हैं तो हम बहुत तेजी से सांस लेना शुरू कर देते हैं, जिसकी वजह से ये जो सांस लेने वाली नली है वो रिलैक्स मूड में चली जाती है और ऑक्सीजन को पास होने में दिक्कत होती है, इसलिए गले के टिश्यू वाइब्रेट करने लगते हैं और इसी वजह से तुम रात में अरिजीत सिंह बने फिरते हो। इससे बचने के लिए या तो अपने सोने की पोजीशन चेंज कर लो या अपने नाक को साफ रखो, वरना ऐसी हरकत रही तो सालों कोई भी बाप अपनी बेटी नहीं देगी तुम्हें। और इसी इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए मुझे सब्सक्राइब करना मत भूलना।